मुंबईमध्ये आज सोळा जूनला केंद्रीय मंत्री रामदास आठवले यांनी पत्रकारांशी संवाद साधला त्यावेळी त्यांनी नरेंद्र मोदी यांच्यावर वक्तव्य केलं नरेंद्र मोदींचे सरकार हे बहुमतांचे सरकार आहे त्यामुळे हे सुद्धा पाच वर्ष टिकणार असे ते म्हणाले त्यासोबतच बाबासाहेब आंबेडकर नसते तर आम्हाला कुणी विचारलं नसतं असं देखील ते पत्रकारांशी बोलताना म्हणाले डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांच्या आशीर्वादाने कृपेने मित्रांना मोदी मध्ये बाबासाहेब आंबेडकरांची चळवळ मजबूत करण्याचा आमचा ध्यास आहे बाबासाहेब आंबेडकरांनी भूमिका मांडल्या होत्या त्या पद्धतीनं गोरगरिबांना न्याय मिळून देण्यासाठी संघर्ष करा अशा पद्धती त्यांचं आव्हान होतं आणि त्याप्रमाणे त्यांच्या काळापासून आपण रिपब्लिकन पक्षापर्यंत आपलं काम अव्यातपणे सुरू आहे आणि त्यामुळंच आपणाला बाबासाहेबांच्या आशीर्वादामुळं जे कार्यकर्ते माझ्या पाठीत उभे आहेत त्यांच्या ताकदीमुळं मला अशा पद्धतीची संधी मिळालेली आहे मला सामाजिक न्याय आणि अधिकार मंत्रालयात जमिनी जबाबदारी दिलेली आहे त्याबद्दल नरेंद्र मोदींचा आभार व्यक्त करतो आणि महाराष्ट्रातल्याच नव्हे तर साऱ्या देशातल्या दे तमाम जाती धर्माच्या लोकांना एकत्रित आणू बाबासाहेब आंबेडकरांच्या संविधानातला भाडपृभा करण्यासाठी माझा सातत्यानं प्रयत्न राहणार आहे आणि आज मी चैतभूमीला इथं येऊन बाबासाहेब आंबेडकरांचा आशीर्वाद घेतलेला आहे आणि <laughs> मला बाबासाहेब आंबेडकरांच्या माध्यमातून या सर्व बळ मिळालेलं आहे आणि त्यामुळं माझं हे काम सातत्यानं पुढं चालू राहणार आहे आणि बाबासाहेब आंबेडकर नसते तर आम्हाला कुणी विचारलं नसतं बाबासाहेब आंबेडकर हीच आमची शक्ती आहे हीच आमची भक्ती आहे हेच आमचं बळ आहे आणि त्यामुळं आज मी त्या चैत्यभूमीला अभिवादन केलेलं आहे सर हिंदी ठेवा ठेवा हॅट्रिक जो आहे पहिली बार मारी पिछली बार तो मोदी जी प्रधानमंत्री बने हैं और मुझे भी उसमें मौका मिला है जो हमारी एन डी ए सरकार है इस एन डी ए सरकार में रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया एक पार्टनर है और रिपब्लिकन पार्टी का पूरा सहयोग एन डी ए को पूरे देश भर में मिला है महाराष्ट्र में भी ये मिला है महाराष्ट्र में जरूर कुछ कम सीटें आई है लेकिन लोकतंत्र में जो भी मतलब लोगों की भावना होती है उसको हम स्वीकारते हैं और कुछ कारणों के कारण मतलब हमें सीटें कम मिली संविधान बदलेगा संविधान बदलेगा इसी तरह की चर्चा की गई और इसीलिए हमें मतलब यहाँ मतलब जितनी सफलता मिली।, मिली है उतनी नहीं मिली है लेकिन नरेंद्र मोदी जी की सरकार बहुमत की सरकार है इंडिया की सरकार है 2014 में भी एन की सरकार थी जब पूरा बहुमत था 2019 में भी मतलब एन की सरकार थी जब बीजेपी को पूरा बहुमत था और अभी बीजेपी का जरूर कुछ अल्पमत में है लेकिन एन को क्लियर बहुमत है और मोदी जी की सरकार वो बनी है और ये पाँच साल तक चलती रहेगी सर महाराष्ट्र ने मारा में मारा किया है जिसमें एक पेपर का आर्टिकल है जिसमें ये कहा गया है कि किस तरीके से मोबाइल के जरिए ई को अनलॉक किया जा सकता है इसकी उसमें आर्टिकल है और उसके ऊपर ट्वीट करते हुए राहुल गांधी ने कहा है कि ये बहुत बड़ा स्कैंडल है और जो है कहीं ना कहीं एक ई के जरिए हैक करने की कोशिश की गई है राहुल गांधी ने ऐसा क्वीट किया मुझे लगता है की अगर होगा तो राहुल गांधी के लोगों ने किया होगा तो मुझे लगता है कि उनको तो मतलब इतनी कम सीटें पूरा मीडिया ने दिखा रहा था लेकिन उनको जो ज़्यादा सीटें मिली हैं इसका मतलब इन लोगों ने कुछ गड़बड़ी की है हम बहुत ज़्यादा सीटें हमको मिलती थी तो लेकिन ऐसा ये मशीन राहुल गांधी के लोगों ने लाई है ये कोई मोदी साहब ने नहीं लाई है कांग्रेस के सरकार के कार्यकाल में ई मशीन आई है यू मशीन जो किसी ने दिखाया होगा ऐसा अनलॉक हो सकता है लेकिन उनके पास, पास मशीन तो पहुंचनी चाहिए मशीन तो पुलिस के कंट्रोल में होती है और मशीन की पूरी सुरक्षा की जाती है वहाँ कोई पॉलिटिक्स का विषय आता नहीं है तो बार बार इसी तरह के सवाल उठाते हैं और इसी तरह मतलब जब हमारी सरकार बनी है तो ये मशीन क्रैक क्लॉक की जाती है तो इसी तरह के कुछ उदाहरण हो गए भी लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि भाई हर मशीन ऐसी हो सकती है हर मशीन के इतिहास में जाएगी नहीं है इसी ने प्रयोग किया होगा कि भाई अगर कोई बटन दबाएगी तो मतलब कमल को होट जाता है दूसरा बटन दबाएगी तो पंजा को होट जाता है ऐसा भी कुछ जो उदाहरण है ये भी कुछ लोगों ने दिखाए हैं लेकिन ई मशीन के बारे में इलेक्शन कमीशन की ठोस भूमिका है कि भाई ई मशीन के माध्यम से ही आगे चुनाव होगा अगर सब लोग तय करते हैं कि हमको बैलेट पेपर चाहिए तो उसके लिए भी हमारी तैयारी है तो बैलेट पेपर पर चुनाव होगा तो उनको और भी ज़्यादा वोट मिलेगा तो लोकतंत्र में ठीक है आ, इंडिया आघाड़ी ने भारी कोशिश करने के बाद भी लोगों को ब्लैकमेल करने के बाद भी समाज में फूट डालने की भूमिका रखने के बाद भी हमारी सरकार आई है और हमारे पास क्लियर मेजोरिटी है और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ राहुल गांधी जी को कि उनके पिताजी राजीव गांधी जी इंदिरा गांधी जी की हत्या के बाद कांग्रेस पार्टी को चार सीटें मिली थी और मनमोहन सिंह की सरकार जो थी कांग्रेस पार्टी भी इतनी ज़्यादा सीटें नहीं थी उसके बावजूद भी वहाँ यूपी की सरकार दस साल तक चली थी तब हम लोगों ने कोई सवाल नहीं उठाया था कि भाई ये सरकार अल्पमत में अल्पमत में है उनके पास क्लियर बहुमत था और इसीलिए दस साल तुम्हारी सरकार चल सकती है तो हमारी पंद्रह बीस साल सरकार चलती रहेगी आगे तो हमारे ज़्यादा सीट चुनकर आएगी जो गलती कुछ जो हमारी हुई है कुछ बयानबाजी से कुछ मतलब होट कम मिले हैं उस पर आत्मपरीक्षण चल रहा है स्टडी चल रहा है और आगे के चुनाव में हमें अच्छी सफलता मिलेगी और हम ये पाँच साल तो हम सरकार चलाएंगे लेकिन दो में भी हमारी सरकार इंडिया की सरकार आएगी सर महाराष्ट्र में सभी पार्टियों ने अपनी तैयारी विधानसभा के लिए शुरू कर दी है उद्धव ठाकरे हो मनसे हो कांग्रेस हो पर उनकी तैयारियां शुरू हैं है। क्या आपको लगता है महाविकास आघाड़ी मिलकर कर ये विधानसभा चुनाव लड़ेगी आपको तो मतलब जो महाविकास आघाड़ी एक साथ लड़ने का चल रहा है लेकिन जिस तरह मैंने कुछ बयान जो नाना पटोले जी को मैंने तो सुने कि भाई वो खुद नंबर एक की पार्टी को कुछ समझते कि उनकी सबसे ज्यादा सीटें आई है और उद्धव ठाकरे ज़्यादा सीट लड़ने के बाद उनकी तो नवी सीटें आई है और एक नाथ सिंधे जी उससे बहुत कम सीटें लड़ने के बाद उनके तो सात सीटें आई है तो मुझे लगता है कि जिस तरह महाविकास आघाड़ी ये तो लोग बोल रहे एक साथ लड़ेंगे लेकिन एक साथ लड़ेंगे नहीं मालूम नहीं है इन्हें साथ लड़ेंगे तो भी अच्छी बात है उनका अलायंस ऑलरेडी तो है ही तो है लेकिन हमारी महाविकास आघाड़ी जो है हम महाविकास आघाड़ी में हर पार्टी को मेरा निवेदन है कि अपने ताकत के मुताबिक सीट मांगो और महायुति जो अपनी है महायुति की को जो सफलता उतनी ज़्यादा लोकसभा में नहीं मिली थी लेकिन विधानसभा में सरकार अपनी आनी चाहिए इसके लिए मतलब हम एक एजेंडा लेकर लोगों के सामने जाएगी भारत सरकार के तरफ से क्या डेवलपमेंट के लाएगी ये भी मत मतलब लोगों को बताएगी हमने विकास क्या क्या किया है ये भी बताएंगे और जिस चूक के कारण हमें कम सीटें में मिली है उसको सुधार कर गर्म मैदान में हम उतरने वाले हैं और इसीलिए सरकार हमारी आएगी मतलब एक नाथ शिंदे है देवेंद्र फडणवीस जी है और अजीत दादा पवार है आरपीआई है तो हम सब लोग मिलकर हम ताकत से लड़ेंगे तो मुझे लगता है कि हमको एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी तक सीटें हमारी आर पी आई की क्या मांग होगी विधानसभा चुनावों को लेकर कितनी सीटों की मांग करेगी आर पी की मांग ये है कि अभी विस्तार अगर हो जाता है तो आरपीआई को एक मंत्री पद मिलना चाहिए और जो सत्ता में मैंने देवेंद्र जी से बात की है बीच में देवेंद्र फडणवीस मेरे दिल्ली के स्कूटी पर ग्यारह सौ दर्जन रोड पर आए थे उनके साथ मेरी आधा घंटा तक बात हुई थी और उनको हमने बताया कि भाई आरपीआई को एक आठ दस सीटें मिलनी चाहिए और जो महामंडल है ये महामंडल का जो अपॉइंटमेंट है जल्दी जल्दी करो आपके पार्टी को भी करो हमारे पार्टी को भी करो उन्होंने आश्वासन तो दिया है कि अभी ये जो चुनाव होने के बाद अपन करेंगे तो मुझे लगता है कि आर पी को एक आठ दस सीटें मिलनी चाहिए इनसे हमारी मांग है उसमें चर्चा के बाद कुछ सीट थोड़ी कम ज़्यादा हो सकती है लेकिन आर को कुछ सीटें मिलेगी और इस वक्त आर का जो चेहरा है ये विधानसभा में चुकाने के मिलेगा